हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे सैमसंग के 183 लीटर के फ्रिज के बारे में। ये हमारा 3 स्टार रेटिंग में फ्रिज होता है। 1 साल के अंदर 168 यूनिट का आएगा। 183 लीटर का है। न्यू स्टार रेटिंग का फ्रिज है। 20 साल कंप्रेसर की और 1 साल पूरे फ्रिज की वारंटी हमें मिलती है। और बड़े फ्लावर में मिलता है ये फ्रिज हमें। इसमें हत्ता और लॉक मिलता है। अंदर हमारा काफ़ी स्पेस दे रखा है इसके अंदर आपका, और डोर पे भी काफ़ी स्पेस दे रखा है, जिसका रेट 17,900 रुपये है। ये आपको 15,900 रुपये का मिल जाएगा।